सब्जी मंडी एसोसिएशन द्वारा आशीष पुरुथी को प्रधान नियुक्त किया गया, जबकि अंबर कामरा को उप प्रधान बनाया गया। प्रधान बनने पर आशीष पुरुथी को लवली सपड़ा, संजय सपड़ा, बल्ली सैनी, वेद प्रकाश सैनी, प्रवीण सैनी, सतीश सपड़ा, धर्मपाल पहलवान सहित अनेक व्यापारी सदस्यों ने बधाई दी और फूल मालाएं डालकर स्वागत किया। आशीष पुरुथी ने कहा कि वे व्यापारी वर्ग की उम्मीदों पर खरा उतरने का काम करेंगे और उन तन मन से उनकी सेवा करेंगे। मैं सभी सब्जी मंडी के आड़ती भाइयों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, जिन्होंने मुझे सब्जी मंडी एसोसिएशन का प्रधान नियुक्त किया है। मैं उन्हें विश्वास दिलवाता हूं कि जो उन्होंने मेरे ऊपर जिम्मेवारी दी है, मैं उसे पूरी तरह निभाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।